बहुत तेज है ऐसी के देखो साइकिलें लोगों की गिर गई, चीजें उड़ रही, टीवी गिर रहा है, ये वो तूफान बहुत तेज आ रही है। कैसा तूफान है, कैमरे में इतनी दिखती नहीं है लेकिन बहुत है। अंधेरा बिल्कुल हो गया। कुछ नहीं दिख रहा। तुम तो दुकान के अंदर छुप गए थे, मैंने कहा पता नहीं कोई चीजें ही उड़ के आ रही हैं। ऊपर टीन का वो था, मैं तो बोला टीन ही उड़ने वाला है भाई। यही डर होता है ना। ये देखो ये क्या उड़ता हुआ आ रहा है। लग जाओ भाई। लोड है उसके बावजूद हिल रही है गाड़ी में इतना लोड है तब भी गाड़ी हिल रही है। कुछ भी नहीं दिख रहा है कैमरे में, फिर भी जो है ना तुम्हें देखते हुए दिख रहा होगा काफी कुछ, लेकिन हमें असली में कुछ भी नहीं दिख रहा है। रेत भरी हुई है गाड़ी में हर तरफ से। ये देखो इतनी आंधी है क्या बताऊं। ये जो तुम्हें वाइट चीज दिख रही है ये पूरी येलो है। इतनी आंधी है, कुछ भी नहीं दिख रहा। वो देखो ये हल्के ये देखो बारिश के कतरे पड़ रहे हैं। ये देखो आवाज आ रही होगी बैकग्राउंड में, ये हवा की आवाज है। गाड़ी में 800 या 1000 किलो वजन है, उसके बावजूद पूरी गाड़ी हिल रही है। ये देखो हल्के बारिश के कतरा आ रहे हैं। बारिश हो जाए ना तो फिर ये रुक जाता है सारा कुछ। देखो लोग मोटरसाइकिल रोक के खड़े हुए, सारे लोग खड़े हैं।